खान साहब 3 मिलियन रुपीस मैं डोनेशन कर रहा हूँ और ये डोनेशन जो मैं कर रहा हूँ ये मैं खान साहब को कर रहा हूँ, ठीक है। किसी पार्टी को किसी को भी नहीं कर रहा, ये खान साहब की जात के लिए मैं कर रहा हूँ। जो इंसान बेलॉस इस आवाम के लिए कर रहा है, अल्लाह ताला उसको लंबी जिंदगी दे और अल्लाह ताला उसको सेहत दे